अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज हम करने जा रहे हैं टाइपिंग मास्टर का लेसन नंबर 2। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने यहाँ से अपना नाम सेलेक्ट कर लेना है। लेसन नंबर 1 पे पहले वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने वो नहीं देखी तो चैनल पे जाएं और जो प्लेलिस्ट है टाइपिंग की उसको आप खोल के जो सेकंड वीडियो है वो देख सकते हैं। तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं टाइपिंग मास्टर का लेसन नंबर 2। तो इसमें न्यू कीज़ कौन कौन सी ऐड हुई हैं जी? ई और आई। इसको ओपन करते हैं। पहले हमने जो रो है जो मिडल वाली जिसमें ASDF ओके GH है, फिर JKL और सेमीकोलन है, ये सीखी थी लेसन 1 में। तो लेसन 2 में हम क्या कर रहे हैं जी? हम ऊपर जाएंगे। जो K है J और K से ऊपर क्या है जी? I। और जो लेफ़्ट साइड पे आपकी जो मिडल फिंगर है उस पर D है, लेकिन D से जब ऊपर फिंगर आप लेके जाएंगे तो आप ई पे जाएंगे। आपको सामने नज़र आ रहा है, ठीक है जी। नेक्स्ट चलते हैं जी। अब ये देखें जी, द पिक्चर बिलो शोज़ द पोजीशंस ऑफ लेटर ई एंड आई ऑन योर कीबोर्ड। तो ये देखें जी, आप कीबोर्ड आपने उंगलियां रखी हुई हैं। आपने कहा जो लेफ़्ट हैंड है वो ASDF पे है और जो राइट हैंड है वो आपका JKL और सेमीकोलन पे है। आपने कीबोर्ड की तरफ नहीं देखना, आपने देखना है स्क्रीन की तरफ। और डी वाली जो फिंगर है उसको आप ऊपर लेके जाएंगे ई पे, और जो K वाली है मिडिल फिंगर उसको आप ऊपर लेके जाएंगे आई पे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। अब वो कह रहे हैं जी नाउ ट्राई टाइपिंग ई विथ लेफ्ट मिडिल फिंगर। अब जो डी वाली उसको ऊपर लेके जाएं, ई लिखा गया। उसके बाद जो K वाली है उसको ऊपर लेके जाएं, आई लिखा गया, ठीक है। अब वो क्या कह रहे हैं जी, ग्रेट यू कैन नाउ स्टार्ट द की ड्रिल, रिमेंबर नॉट टू पीक एट द कीबोर्ड, ठीक है जी। अब नेक्स्ट चलते हैं। अभी आपकी जो है वो ड्रिलिंग प्रैक्टिस आ गया। अब इसमें ये 5 मिनट की है, लेकिन मैं आपको सिर्फ जो है ना डेमो दूंगा चीज़ों का, बाकी फुल प्रैक्टिस आपने खुद करनी है, ठीक है। अब ये देखें, डी आ गया, ऊपर ई, फिर स्पेस, फिर डी, फिर ई, फिर स्पेस, फिर के, ऊपर आई, स्पेस, के, आई, स्पेस। मैं ऐसा ऐसा इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपको समझ आए। अब देखें ना, अब पहले ई ऊपर लिखवा रहा है, फिर डी लिखवा रहा है, स्पेस, फिर वो कह रहा है आई, फिर के, स्पेस। आई के लिए आपने राइट हैंड की मिडिल फिंगर को ऊपर लेके जाना है, ठीक है। फिर के ऊपर नीचे आ जाना है, फिर स्पेस, ठीक है जी। इस तरह आपने प्रैक्टिस करनी है आराम आराम से, ठीक है। स्पीड नहीं लगानी। पहले आपने देखें, जब स्पीड लगाने की कोशिश करेंगे तो आपके एरर आएंगे। पहले आपने क्या करना है जी, एक्यूरेसी पे अपने जो हाथ हैं वो बिठाने हैं, ठीक है। स्पीड नहीं मारनी, ठीक है। ये हो गया। तो ये इस एक्सरसाइज को हम ख़त्म करते हैं, मकसद था आपको समझाना। नेक्स्ट है जी ऑप्टिमल ड्यूरेशन। ऑप्टिमल ड्यूरेशन क्या है जी? ड्यूरेशन ये है कि यूनिक फीचर दैट लेट्स यू कंप्लीट एक्सरसाइजेज क्विकर इफ़ यू आर मेकिंग फास्ट प्रोग्रेस। अब उसमें ये है ना कि अगर आपकी स्पीड अच्छी होगी ना तो जो है ना टाइम, जो गिवन टाइम है उससे पहले ही आपकी जो है ना एक्सरसाइज ख़त्म हो जाएगी। अगर वो 5 मिनट का टाइम दे रहा है, अगर आपकी स्पीड अच्छी है तो हो सकता है आपका वो 2.5 मिनट के अंदर भी एक्सरसाइज है वो कंप्लीट हो जाए, ठीक हो गया जी। नेक्स्ट आ गया जी वर्ड ड्रिल। जो वर्ड ड्रिल है इसमें वो आपको ना लेटर से आपको हटा के अब वो वर्ड पे लेके आ गया, ठीक है। अब ये वर्ड आ गए, इफ़, ठीक है जी, IF इफ़। अब ये नीचे आपको कीबोर्ड नज़र आ रहा है ना, इसके हिसाब से आपने अपने हैंड्स को मूव करना है। कीबोर्ड की तरफ जो है ना बिल्कुल कोशिश करनी है कि नज़र ना ही पड़े। इस तरह से आपने ये एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है, ठीक है। ये देखें, अब वही आपको ना वो जो दो वर्ड हैं उनके अंदर ही आपको ये जो वर्ड हैं उन्हीं लेटर के अंदर आपको ये वर्ड बना के दे रहा है। एक आपकी जो मिडल रो आपने पहले लेसन में की है, उसके बाद ई और आई, इनको लेके आपको वो जो वर्ड है वो दे रहा है, ठीक है। इसी तरह जो जितनी पूरी एक्सरसाइज है ये आप कंप्लीट करेंगे आराम आराम से, ठीक हो गया। उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा जी सेंटेंस ड्रिल। फिर आपको क्या करेगा, वो वर्ड से हटा के आपको सेंटेंस पे लेके आ जाएगा, ठीक है। ऑल लेड्स सेल डेल SALAD ओके एंटर, ठीक है। अब ये A फिर L आया, फिर के से ऊपर I, फिर के E, ठीक है। फिर S आया ILAS, ये फर्स्ट रो ही है, ठीक है। ये तो मैं पहले कर चुकी हैं। जो न्यू वर्ड इस लेसन के अंदर ऐड हुए वो कौन से E और I, ठीक है। इस तरह से आपने स्लोली जो है ना वो दो करके अपनी जो कीज़ हैं उन पे ग्रिप लेके आनी है, ठीक है। देख रहे हैं, इस तरह से आराम आराम से अपने प्रैक्टिस करनी है तो इंशाल्लाह जी जो आपकी एक्सरसाइज है ये भी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है जी, टिप। अब आपको टिप दे रहा है जी, क्या टिप है जी? द सैटेलाइट इज टाइपिंग मास्टर स्किल ट्रैकर ऐड ऑन, ठीक है। इसका हमारे साथ कोई लेना देना नहीं, इसको हम फिलहाल इग्नोर करते हैं। फिर आ गया पैराग्राफ ड्रिल। सेंटेंस में आपको सेंटेंस ड्रिल थी, अब पैराग्राफ ड्रिल में आपको वो
उससे ज़रा एक स्टेप और ऊपर लेके आगे आपको वो पैराग्राफ पे लेके आ गया। ठीक है जी, पैराग्राफ देख लेते हैं क्या है। इसमें आपको वही एक सेंटर लाइन ASDF वाली JKL सेमीकोलन वाली जो लाइन एक वो उस लाइन में से आपको लेटर देगा और E और I जो है वो लेटर इसके अंदर ऐड करेगा। इनको मिला के आपको वो पैराग्राफ बना के देगा। ठीक है, तो इसकी आपने प्रैक्टिस करनी है आराम आराम से। ठीक है, FIJIFIELDS AIDALLFEELSADELIA एंटर। ठीक है, SAIL। ठीक है, आराम आराम से आपने प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, क्योंकि मेरी तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी प्रैक्टिस है 3-4 साल की, तो इसलिए मैं तो स्पीड से कर सकता हूँ, लेकिन आपको समझाने के लिए जो है वो बता रहा हूँ कि आपने आराम आराम से, एरर ना हो आपसे ज़्यादा। ठीक है, जैसे ही आपके जो एरर हैं वो ज़्यादा होंगे, आपकी जो नेट स्पीड है वो कम होती जाएगी। ठीक है, तो आपने एरर को बिल्कुल जो है ना वो ख़त्म करना है और आराम आराम से अपनी स्पीड आहिस्ता आहिस्ता ऊपर लेके जानी है। पहले आपने जो फोकस करना है वो एक्यूरेसी पे करना है, उसके बाद जो है वो आपकी स्पीड आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद बढ़ती जाएगी। ठीक है जी, नेक्स्ट जो है ये हमारा लेसन जो है कंप्लीट हो गया। तो जो नेक्स्ट लेसन है लेसन नंबर 3 वो इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो है इसमें आपके लेके आएंगे। फिलहाल आपकी यही टास्क है जो लेसन नंबर 2 है, इस पर फोकस करें, इसको कंप्लीट करें, जितना हो सकता है इसको टाइम दें। ठीक है, मैंने पहली वीडियो में भी आपको बताया कि एक लेसन पे आप एक दिन देंगे ना तो 12 दिनों में आपकी काफ़ी अच्छी ग्रिप बन जाएगी। ठीक है, ब्रेक्स लेते रहना, लगातार टाइपिंग नहीं करनी, आधा घंटा किया, आधा थोड़ा सा रेस्ट लिया, फिर किया, किस तरह से आपके जो हाथ हैं वो थकेंगे नहीं। बाकी आपको पोस्चर का बताया था कि प्रॉपर आपका जो हैंड है उसके नीचे आपको सपोर्ट होनी चाहिए, कोनी आपकी ऊपर होनी चाहिए। ठीक है, आपने सीधी होकर बैठना है, बिल्कुल कमर आपकी सीधी और नज़र आपकी जो है वो जो LCD या मॉनिटर आपका जो भी है उसकी तरफ हो। तो इस तरह से इंशाल्लाह कोई भी आपका टेस्ट है टाइपिंग के रिलेटेड, किसी भी किस्म का टेस्ट है, चाहे वो आप पाकिस्तान में देख रहे हैं, चाहे वो आप इंडिया से देख रहे हैं, किसी भी कंट्री का जो टाइपिंग टेस्ट है इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा इसमें हेल्प मिलेगी। तो इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।